बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मिर्जा फयाज अशरफ साहब भाइयों की खिदमत में हाजिर है। इस वेले असी नाला बड़ा बंद ने मकाम ते मौजूद हाँ, जिथे रसूल नगर वैलफेयर कमेटी ने नौजवान बुजुर्ग सारे इतफाक इत्तेहाद नाल इस इज्तमाही मसले की अपनी मदद आपने तहत बनवा रहे। लोग भरपूर तावन कर रहे, बहुत अच्छा ये काम करवा रहे। और मैं अज जनाब सारे ने सामने उन्होंने तमाम लोगों का दिली तौर पर शुक्रिया अदा करने ਜਿਹੜਾ इस इज्तमाही मसले वास्ते भरपूर तावन कर रहे। अज ਜਿਹੜੇ भरा वोट तावन करन आए नाला बड़ा बांध वास्ते सैयद नबील शाहरी, राजा सरफराज, मिर्जा बाबर, राजा शराज, ये भरा कुदरतबाद तू आए। बहुत मुस्बत सोच रखने वाले नौजवान, शऊर वाले पास है, बेहतरी वाले पास है। अपने इलाके ने मसाइल की हल करने वास्ते संजीदा करदार अदा करने वाले, अपने इलाके की अपने मौज़े खुरद की अपनी ज़ात नालों वध के समझने वाले नौजवान, अल्लाह पाक इन्हां जिंदगियां करे। अज तावन करन आए 1,10,000 रुपया नाला बड़ा बंद वास्ते ये तावन करन आए। और असलम वैलफेयर फाउंडेशन और ये जेडे कुदरतबाद वाले भरा ये आने जनाब असी सारे कुदरतबाद वाले इस वेले गुलदस्ते आ रहा इतफाक और इताद विच एक फैमिली एक खानदान एक टब्बर आ रहा खुरद विच जिथे भी कोई अच्छा काम होवे असी इंशाअल्लाह उत्थे पड़सा। इन्हां कुदरतबाद वाले सब तो पहला लाइटां लवा के जनाब गली विच रोशनी की, बहुत अच्छा काम। मेरे मौज़े खुरद विच जेड़ा जेड़ा बंदा चंगा काम करना दिलों ते टिड्डों उसकी अजमत की सलाम पेश करने जिंदाबाद आखने यही जिंदगी है। अज जेडे चार भरा 1,10,000 रुपया रसूल नगर वैलफेयर कमेटी ने हवाला करन आए नाला बड़ा बांध वास्ते। असी दुआ करने कि अल्लाह पाक इन्हां तावन अपनी बारगाह विच कबूल मंजूर फरमाए। अल्लाह पाक इन्हां भरावां की बल्कि पूरे कुदरतबाद की अल्लाह पाक सेहत सलामती ईमान वाली लंबी जिंदगी अता फरमाए। कुदरतबाद विचों जेडे इन्हां ने प्यारे दुनिया तो चले गए, अल्लाह पाक उन्हां की जन्नत अल फिरदौस दी आला मकाम अता फरमाए। कुदरतबाद ने नौजवान जेडे वरसी पाकिस्तानी ने अल्लाह पाक उन्हां की अपनी हिफ्ज़ो ईमान विच रखा है। अल्लाह पाक कुदरतबाद पर अपना खुसूसी करम फरमावे। शाह जी बहुत शुक्रिया। और सरफराज भाई, मिर्जा बाबर, राजा शराज तुसानी अजमत की सलाम। कुदरतबाद जिंदाबाद, असलम वैलफेयर फाउंडेशन जिंदाबाद, रसूल नगर वैलफेयर कमेटी जिंदाबाद, जेडे तावन करने जिंदाबाद, अवरसी पाकिस्तानी भरा जिंदाबाद। 1,10,000 रुपया चाचा रियासत जेड़ा असा जनाब रसूल नगर ना बाबा इत्थे डिप्टी असा जवाना नाल खलो के देना। बाबे ने भी अजमत की सलाम। बाबा जी 1,10,000 रुपया जनाब तुसाने हवाला कर दिता गया है। कुदरतबाद वाले हो तुसानी अजमत की सलाम। कुदरतबाद वाले हो जिंदाबाद। जज़ाकल्लाह माशाअल्लाह जी।